Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. This is lecture number 41. The name of the paper is Introduction to Linguistics. The topic is syntagmatic and paradigmatic relationships. This lecture is specifically for the students of the second semester GDC Pali and also for the students of those colleges which are affiliated with Abdul Wali Khan University. These two words, the first one, syntagmatic, is from the word syntam, which means a unit of language consisting of sets of phonemes, words, phrases that are arranged in order. These two words are very important. I'll come to this again too. But the arrangement in order, this phrase is very important in order to understand syntagmatic or syntam. So I'll repeat this again after some time, but for the time being this much is enough, that syntagmatic is from the word syntam, which is actually a unit of language, and this unit of language consists of sets of phonemes on phonological levels and sets of words on morphological level and sets of phrases on syntactic level. These are different levels in which these are arranged in order. These are arranged in order. That arrangement is specific arrangement. On the other hand, we have paradigmatic word. It is from the word paradigm, and paradigm means pattern or model. How these things fit, this is something which we'll discuss a bit later. Having said this, we will jump to this area in order to understand fully what is meant by syntagmatic relationship and paradigmatic relationship. This is on phonological level. Phonological level means that we will talk about the phonemes, the system of phoneme and the structure of phoneme. For example, in T-A-K-E, take, take, took, taken, these are not words, they are symbols. You can see the tha is one phoneme, a is the other, and k is the next phoneme. These phonemes, t, a, and k, they are here arranged in a line. This arrangement is horizontal. This arrangement is also linear, that is, in a line. And this arrangement, this order is such that you cannot change it. For example, you cannot put A before T and saying at K. That would be wrong. So this is a linear arrangement of the phoneme T, A and K, making the word tick. This is on phonological level. These are phonemes and these are its symbols, as you can see. Then you have the word bake. In this case, the linear arrangement, the horizontal arrangement again is fixed and you cannot revert it or change it. The same is the case with took, and the same is the case with bait. Take, took, and bake, bait, etc. These arrangements are either horizontal, we say, or in a line, so we say linear, horizontal or linear. And this arrangement is such that we cannot use many phonemes at one place. So one at a time ta, one at a time a, and one at a time ka I use. And this linear arrangement, horizontal arrangement, it actually makes the structure of the word take on phonological level. So this relationship, which is in line, which in which one is taken at a time and which makes the structure of a word, the structure of a phrase, or the structure of a sentence on syntactic level, is referred to as syntagmatic relationship.
syntagmatic relationship is horizontal or linear, and it also makes a specific structure. It is not structureless. So this type of relationship after A and K and all these in line, in horizontal line, is referred to as syntagmatic relationship. We take one at a time. If it is on phonological level, we take one phoneme at a time and use it T and then A and then K. So this is how we do. We talk about the syntagmatic relationship, which is horizontal and linear and which makes structure. On the other hand, we have relationship among these phonemes, among all the phonemes, for example, is a kind of relationship. For example, if we take these two phonemes, here tha and ba, both these are phonemes, one, and both of them are stops, because when you pronounce tha, we stop the air with the help of our tongue and the upper palate and the palate, and in the case of ba, it is bilabial and it is again a stop because we stop the air with the help of two lips. As a result, these are there is a relationship among these phonemes or these phonemes or these phonemes. They make one group, all the phonemes. They make another group, and these phonemes make yet another group. Such a relationship in which all the phonemes, or if it is on the morphological level, all the words, or if it is on syntactic level, again, all the words, nouns, pronouns, adjective, adverb, collectively, they belong to a group in a vertical way. And if you want to use it, for example, for the word take, you get one phoneme tha from the whole group, one vowel sound from all the vowels, one k sound from all the consonants. These are consonants, also phonemes, all of them are phonemes. These are consonants, this group is that of consonants, this is that of vowels. So these groups are made with the help of putting them together in a hodgepodge manner. There is no structure in them, as was the structure in the word take. You do not have any structure with ba, ma, ta, ka, sa, etc., which are all phonemes, and they have specific description. Same is the case with k and tha, and these are vowels. So this relationship, which is vertical and in which structure doesn't have to do anything, is referred to as paradigmatic relationship. This is on phonological level. We can have the same syntagmatic and paradigmatic relationship on syntactic level. Syntactic level means on the level of sentence making. If we take these words, for example, this relationship, which is vertical, is paradigmatic relationship. All the articles are and the are collectively present, and there is no structure in them, no arrangement in them. Then we have the nouns, boy and girl and many others. They make another group. Verbs make yet another, and the same is the case with these nouns. They again make another group. So these groups do not have any shape, they do not have any fixed structure, and therefore this relationship is paradigmatic relationship. But from all the articles a and the, we take one the in and we arrange them in a line, horizontally, as we said, and this will make the syntagmatic relationship, which is a fixed relationship and which results in a specific structure. For example, from all the nouns, we take boy, so one at a time. In syntagmatic relationship, we take one at a time.
in paradigmatic relationship, all are present hodgepodge without any structure. In syntagmatic relationship, which is linear, which is horizontal, has a specific structure. Then we take from all verbs one verb went, then we take from all prepositions one preposition to, and then we take from all nouns other noun school, one at a time, linearly arranged, makes the syntagmatic relationship, and it makes the structure of that sentence, which is different from the structure of the other sentences. So this is the same syntagmatic and paradigmatic relationship, but it is on syntactic level. So you can have it on phonological level, where the sounds are important. You can have it on syntactic level. Syntax means arrangement of words and sentences. So this is important with reference to the classes of nouns, adjectives, adverbs, verbs, prepositions, and all of them. So this was briefly what we call syntagmatic and paradigmatic relationship. इसको उर्दू में भी सुन लें, हम इसकी रीडिंग भी करेंगे. लफ्ज सिंटैग्मैटिक सिंटैम से निकला है, और सिंटैम जो है, जैसे अभी हमने पढ़ा, फोनीम्स हमने टेक पढ़े, ट एक टेक, ये फोनीम्स है. ये इनका एक सेट हो सकता है, या वर्ड्स का हो सकता है, या फ्रेज का हो सकता है, लेकिन इसमें अरेंज्ड ऑर्डर है. तो ये तरतीब इसमें फिक्स्ड है, अरेंज्ड है, लाइन में है, हॉरिजॉन्टली है. पैराडिग्मेटिक रिलेशनशिप लफ्ज पैराडाइम से पैराडिग्मेटिक निकला है. पैराडाइम का मतलब है पैटर्न और मॉडल, और हमारे पास पैटर्न बनता है तमाम फनीम का इकट्ठा, एक ग्रुप, तमाम वॉवल्स का अलग, कंसोनेंट्स का अलग एक ग्रुप, या वर्ड्स के हवाले से नाउंस का अलग ग्रुप, एडजेक्टिव्स का अलग ग्रुप, ये एक पैटर्न बनाता है. इसको पैराडाइम कहते हैं, पैराडिग्मेटिक रिलेशनशिप कहते हैं. और जो अभी हमने डिटेल पढ़ी इंग्लिश में, वो ये थी कि अगर हम इस डायग्राम को देखें तो आपको दो किस्म के रिलेशनशिप नजर आएंगे. एक हॉरिजॉन्टल और लाइन में रिलेशनशिप नजर आएगा, ट एक, और ये तरतीब जो है उलट पुलट नहीं हो सकती, ये खास तरतीब होगी जिस तरतीब से ये एक लफ्ज टेक बनेगा. तो ये हॉरिजॉन्टल है, ये लीनियर है, और इस ताल्लुक को जिसमें एक टाइम में एक हम यूज कर सकते हैं, सिंटैग्मैटिक या हॉरिजॉन्टल लीनियर रिलेशनशिप कहलाता है. जबकि इनका आपस में रिलेशनशिप वगैरह वगैरह जितने भी कंसोनेंट्स है और जितने भी वॉवल्स हैं, इनका आपस में रिलेशनशिप जो कि वर्टिकल है, यानी इनको आप इकट्ठा करें ग्रुप बनेगा, इनको इकट्ठा करें एक ग्रुप बनेगा, इनको इकट्ठा करें एक ग्रुप बनेगा. फोनोलॉजिकल लेवल पे इसको पैराडाइम या पैराडिग्मेटिक या वर्टिकल रिलेशनशिप के नाम से याद किया जाता है. इससे स्ट्रक्चर नहीं बनता, और ये वन एट ए टाइम नहीं होता, सारे इकट्ठे होते हैं. जबकि ये जो स्ट्रक्चर है हॉरिजॉन्टल है, लीनियर है, और इसमें वन एट ए टाइम होता है, और ये वर्टिकल है, लीनियर नहीं. तो ये दो बातें समझने के बाद अब हम क्वालिफाइड हैं कि हम इसको रीड करें कि इसका मतलब क्या है. अच्छा, एक जरूरी बात ये भी है कि ये जब सारे इकट्ठे हो जाते हैं एक ग्रुप में, तो इसको सिस्टम कहते हैं. और ये जब इस तरह इकट्ठे, यानी मतलब ये है कि पैराडिग्मेटिक रिलेशनशिप जो है ये सिस्टम बनाता है. तो ये कंसोनेंट्स का सिस्टम हुआ, ये वॉवल्स का सिस्टम हुआ, और ये जो सिस्टम और ये जो तरतीब है सिंटैग्मैटिक रिलेशनशिप की, ये स्ट्रक्चर बनाता है. तो ये टेक का स्ट्रक्चर है, ये बेक का स्ट्रक्चर है. अगर हम इसको सिंटैक्टिक लेवल पे ले लें तो हमारे पास ये स्ट्रक्चर बनेगा, और ये जो है स्ट्रक्चर नहीं बनाता, ये सिस्टम बनाएगा. ये देखिए, सारे नाउन्स का सिस्टम, सारे आर्टिकल्स का सिस्टम, सारे वर्ब का सिस्टम, जिनसे हमने चुन चुन के एक एक लगाया और सिंटैग्मैटिक रिलेशनशिप बनाए. तो अब हम इसको रीड कर सकते हैं. विद इन ईच सिस्टम, अभी आपको बताया जो पैराडिग्मैटिक रिलेशनशिप है इसको सिस्टम कहते हैं. एलिमेंट्स, अभी ये मुख्तलिफ एलिमेंट्स थे, फनीम्स एलिमेंट्स थे, वर्ड्स एलिमेंट्स थे, आर्टिकल्स, नाउन्स, एडजेक्टिव्स, वर्ब्स, ये एलिमेंट्स थे. विद इन ईच सिस्टम
elements are selected. Elements से मुराद phonological level पे phonemes हैं, morphological और syntactic level पे words हैं. They are selected and combined in building up the structure. हम इनको select करते हैं एक at a time और इसे structure बनाते हैं. और जैसे अभी हमने पढ़ा कि structure आपको linear arrangement देता है, syntagmatic relationship से structure बनता है, जबकि paradigmatic relationship से system. Paradigmatic relationship आपको सिस्टम देता है और सिंटैग्मैटिक रिलेशनशिप आपको स्ट्रक्चर देता है. तो ये हमने पढ़ा, विद इन ईच सिस्टम एलिमेंट्स आर सिलेक्टेड एंड कंबाइंड इन बिल्डिंग अप द स्ट्रक्चर. तो फॉर एग्जांपल, इफ यू विश टू बिल्ड अप अ वर्ड सच एज टेक, मसलन आप टेक लफ्ज बनाते हैं. अभी हमने ये पढ़ा भी, वी विल सिलेक्ट सम साउंड्स आउट ऑफ सेवरल साउंड्स पॉसिबल. बहुत सारे साउंड्स हैं, बहुत सारे साउंड्स पॉसिबल है कंबाइन करना, लेकिन टेक के लिए हम सेलेक्ट करेंगे. वी सेलेक्ट ए एंड ख, ये हमने सेलेक्ट किए फनीम्स हैं, एंड देन वी कंबाइन देम इन अ पर्टिकुलर ऑर्डर. पर्टिकुलर ऑर्डर ये सिंटैग्मैटिक रिलेशनशिप के लिए बहुत अहम है. फिर हम एक खास तरतीब से इसको लगाते हैं, दैट इज वी डिसाइड, और हम फैसला करते हैं विच वन इज टू अकर फर्स्ट, पहले कौन सा आएगा, एंड विच लेटर, और कौन सा बाद में आएगा. इन द प्रोसेस ऑफ सिलेक्शन, जब हम सिलेक्शन करते हैं तो इस अमल में सर्टन रूल्स ऑपरेट. रूल्स को आपने इख्तियार करना है. वी कैन सेलेक्ट वन एलिमेंट एट ए टाइम, ये रूल है, एक एलिमेंट एट ए टाइम होगा, सारे हम नहीं लगा सकते. फ्रॉम अमंग ए क्लास ऑफ सिमिलर एलिमेंट्स, और ये जो क्लास ऑफ सिमिलर एलिमेंट्स हैं, अभी आपने पढ़ा कि ये क्लास ऑफ सिमिलर एलिमेंट्स दरअसल ये सिस्टम बनाता है और ये पैराडाइग्मेटिक रिलेशनशिप है. तो हम पैराडाइम से सेलेक्ट करते हैं एक खास साउंड, एग्जाम्पल अ पर्टिकुलर कंसोनेंट, एक खास कंसोनेंट फ्रॉम ए क्लास ऑफ सिमिलर कंसोनेंट्स, और ये क्लास ऑफ सिमिलर कंसोनेंट से मुराद है पैराडाइग्मेटिक रिलेशनशिप में जो मौजूद है, या फिर अ नाउन फ्रॉम ए क्लास ऑफ नाउन्स, ये हम लेंगे सिंटैक्टिक लेवल पर. विद रेफरेंस टू द अबव एग्जाम्पल, यानी टेक का जो एग्जाम्पल हमने लिया है, we choose the consonant ta instead of ka or ba etc, which we could have chosen. हम ka या ba की बजाय ta को choose करते हैं. हम ये भी choose कर सकते थे जिससे कोई और लफ्ज बनता, which we could have chosen because they are all similar, सब similar हैं, हम उनमें से एक उठा सकते हैं, लेकिन एक at a time syntagmatic relationship की. That is they are all plosives, ये सारे plosives हैं. Plosives वो आवाजें हैं जिसको जिसकी मदद से जो जिसमें कि आप अपने मुंह के किसी ऑर्गन की मदद से हवा को ब्लॉक करते हैं, अचानक छोड़ते हैं, जैसे है और जैसे था है. दे बिलोंग टू द सेम कैटेगरी ऑफ साउंड्स, ये एक ही कैटेगरी से ताल्लुक रखते हैं, सारे कंसोनेंट्स हैं सारे और प्लोसिव्स हैं. द रिलेशनशिप बिटवीन दोज एलिमेंट्स विच आर सिमिलर, इनके दरमियान जो ताल्लुक है जो एक जैसे हैं, because they belong to the same class, इनके class भी एक है और category, इनकी category भी एक है, तो ये जो इनका relationship है एक group के हवाले से और सारे group में मौजूद है, it's called a paradigmatic relationship, और ये paradigmatic relationship कहलाता है, which holds between several elements that belong to the same class within a system, और ये system के अंदर होता है. जैसे हमने पहले भी जिक्र किया example, the relationship between plosive consonants का अपना ताल्लुक है in the phonological system में, or the relationship between nouns in the syntactic system, और nouns का दूसरे noun के साथ जो ताल्लुक है, the name of a person, place, thing or idea सारा हो, तो ये आपस में जो ताल्लुक है ये paradigmatic relationship कहलाता है. ये vertical ताल्लुक है, इसमें सारे इकट्ठे मौजूद होते हैं, इनसे हम select करते हैं. In the process of combination of these elements, जब हम इन elements को combine करते हैं, इस अमल में we combine the chosen elements in a particular order or sequence. तो हम इन मुंतखब elements को खास तरतीब और sequence में डालते हैं, यही तो syntagmatic relationship कहलाता है. Here too, there are certain rules. इसमें भी rules आपको follow करने पड़ते हैं. For instance, मसलन, we can combine ta, a, ka. हम ये in this order, इस तरतीब में ये लगा सकते हैं, बट नॉट इन द ऑर्डर ए ट क, मैं नहीं लगा सकता. इट इज ऑब्वियस
ये बात अब वाजे है that there is a particular order or sequence. ये दो बातें particular order or sequence ये जरूरी है कि इसी syntagmatic relationship के लिए which must be followed, ये आपने follow करनी है. The three elements that follow one another in a particular sequence, ये तीन elements एक ही जो एक खास sequence में है are related in what can be called a syntagmatic relationship. तो इनकी जो ये line की तरतीब है horizontal तरतीब है ये syntagmatic relationship कहलाती है. ये खास तरतीब होती है, one at a time होता है, इसको आप उलट नहीं कर सकते. One follows the other in a linear order. एक लाइन की तरतीब में एक दूसरे के बाद आता है. And it is by following this order, और ये तरतीब हम फॉलो करते हैं, that the structure of a word or sentence is built up. और इसी से जुमले का स्ट्रक्चर या लफ्ज का स्ट्रक्चर बन सकता है. Thus, लिहाजा paradigmatic relationship है between elements in a class or system. ये क्लास या सिस्टम में जो रिलेशनशिप है वो कहलाता है. ये क्लास है उसको सिस्टम भी कहते हैं. Only one can operate at a time. अगर syntagmatic में आपने इसको डालना है तो एक at a time आ सकता है. आपस में ये इकट्ठे मौजूद होते हैं एक ग्रुप में, लेकिन syntagmatic relationship में ये एक at a time आता है. ये जो ताल्लुक है अल्फाज का आवाजों का between elements in a linear sequence, ये एक लाइन में होता है, structural बनाता है. और to illustrate with an example, और ये एक एग्जांपल है जिसके हमने डिस्कस किया है. इन द पैराडिग्मेटिक रिलेशनशिप, अगर पैराडिग्मेटिक रिलेशनशिप को ले लें, ट कैन बी रिप्लेस्ड बाय ब, तो हम ट को की जगह ब लगा सकते हैं जैसे यहाँ पे लगाया हुआ है. ए कैन बी रिप्लेस्ड बाय ओ और एंड ख कैन बी रिप्लेस्ड बाय ट. तो ये देखिए ब रिप्लेस किया है यहाँ पे ए को ओ ने रिप्लेस किया है. और तो इस तरह ये एक दूसरे को रिप्लेस कर सकते हैं. पैराडिग्मेटिक रिलेशनशिप से लेकर हम इसको रिप्लेस कर सकते हैं. ईच कैन बी रिप्लेस्ड बाय अनदर एलिमेंट फ्रॉम विद इन द सेम सिस्टम एंड क्लास. लेकिन अगर आपने यहाँ पे कोई चीज डालनी है तो वो इसी क्लास की होगी. अगर यहाँ पे डालनी है तो इसी, अगर ये कॉन्सोनेंट्स है तो ये यहाँ पे इसकी जगह दूसरा कॉन्सोनेंट ही आएगा. अगर ये वावल है तो यहाँ पे इसकी जगह दूसरा वावल ही आएगा. और इस तरीके से ये अगर कॉन्सोनेंट दे तो इसकी जगह दूसरा कॉन्सोनेंट ही आएगा. तो ये हम ले सकते हैं. सो इन द अबव एग्जांपल वी कैनॉट पुट अ कॉन्सोनेंट इन प्लेस ऑफ द वावल. तो इस एग्जांपल में वावल की जगह पे हम कॉन्सोनेंट नहीं डाल सकते. तो ये एक क्लास की एक खास पोजिशन में जब हम डालेंगे तो उस पोजिशन में उसी क्लास की चीज आएगी. अगर वो कॉन्सोनेंट है तो वहां पे कॉन्सोनेंट आएगा फोनोलॉजिकल लेवल पे. और अगर नाउन है तो वहीं पे नाउन आएगा, फिर दूसरी चीज वहां पे नहीं आ सकती. वी कैन नॉट पुट कॉन्सोनेंट इन प्लेस ऑफ वावल, बट वी कैन रिप्लेस वन वावल बाय अनदर. वावल की जगह दूसरा वावल आ सकता है. इन सिंटैग्मेटिक रिलेशनशिप लाइन में जो रिलेशनशिप है हॉरिजॉन्टल, ही एलिमेंट्स हैव टू बी कंबाइंड इन प्रॉपर सीक्वेंस. इसमें सीक्वेंस बड़ा इंपॉर्टेंट है. खास सीक्वेंस में आपको ये लगाना पड़ेगा. वी कैन नॉट वायलेट द सीक्वेंशियल ऑर्डर. सिंटैग्मेटिक रिलेशनशिप में हम मुखालफत नहीं कर सकते इस सीक्वेंस की तरतीब की. ऑन द बेसिस ऑफ दीज पैराडिग्मेटिक एंड सिंटैग्मेटिक रिलेशनशिप्स, इन वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल रिलेशनशिप की बुनियाद पर रूल्स ऑफ सेलेक्शन एंड कॉम्बिनेशन ऑपरेट. सेलेक्शन और कॉम्बिनेशन के रूल्स हैं वो ऑपरेट करते हैं. उसके मुताबिक आप चीजें ये एग्जा कर सकते हैं एंड टेकन टुगेदर. और जब ये सारी इकट्ठी हो जाए इस कॉन्स्टिट्यूट द स्ट्रक्चर ऑफ लैंग्वेज, तो फिर इससे लैंग्वेज का स्ट्रक्चर बनता है, खास तौर पे सिंटैग्मेटिक रिलेशनशिप का. और पर यानी स्ट्रक्चर का मतलब ये है कि ये एक धागा हुआ किसी क्लाथ का, कपड़े का, तो ये दूसरा धागा हुआ उसी क्लाथ का या कपड़े का, और सारा मिल के आपको एक कपड़ा बनाता है जिसकी मिसाल एक लैंग्वेज की है. लैंग्वेज जब बनता है तो वो पैराडिग्मेटिक और सिंटैग्मेटिक दोनों रिलेशनशिप से बनेगा. तो एक सिस्टम बनाएगा, दूसरा आपको स्ट्रक्चर देगा. सो ईच कैन इन द सिंटैग्मेटिक एलिमेंट्स हैव टू बी कंबाइंड इन प्रॉपर सीक्वेंस. वी कैन नॉट वायलेट सीक्वेंशियल ऑर्डर. ऑन द बेसिस ऑफ दिस पैराडिग्मेटिक सिंटैग्मेटिक रिलेशनशिप रूल्स ऑफ सिलेक्शन कॉम्बिनेशन ऑपरेट एंड टेकन टूगेदर. यानी ये दोनों इकट्ठा इस कंस्टिट्यूट स्ट्रक्चर ऑफ लैंग्वेज. ये
लैंग्वेज का इकट्ठा एक कंप्लीट स्ट्रक्चर आपको देंगे। दे आर लाइक द टू इंटरसेक्टिंग थ्रेड्स, ये इस तरह है कि जिस तरह धागा होता है इंटरसेक्ट करने वाला, एक दूसरे को क्रॉस करने वाला, दैट बिल्ड अप द फैब्रिक ऑफ लैंग्वेज, फैब्रिक कपड़ा, जिससे लैंग्वेज का कपड़ा, यानी जिस तरह कपड़ा बनता है दो धागों से, एक हॉरिजॉन्टल और एक वर्टिकल, तो इसी तरीके से लैंग्वेज भी सिंटैग्मैटिक पैराडिग्मैटिक रिलेशनशिप से बना है। दे आर लाइक द टू इंटरसेक्टिंग थ्रेड्स, इंटरसेक्टिंग का मतलब है काटने वाली, दैट बिल्ड अप द फैब्रिक ऑफ लैंग्वेज। बिकॉज ऑफ दिस रिलेशनशिप वी से, इसी वजह से हम कहते हैं दैट लैंग्वेज ड्यूअलिटी ऑफ स्ट्रक्चर, कि लैंग्वेज में स्ट्रक्चर की ड्यूअलिटी है, एक पैराडिग्मैटिक है तो दूसरा सिंटैग्मैटिक है। सिंटैग्मैटिक में वन एट ए टाइम होता है और पैराडिग्मैटिक में सारे इकट्ठे मौजूद होते हैं। एट वन लेवल वी सेलेक्ट पर्टिकुलर एलिमेंट्स आउट ऑफ मेनी, एट वन लेवल से मुराद या फोनोलॉजिकल लेवल या मॉर्फोलॉजिकल लेवल या सिंटैक्टिक लेवल पे हम लेते हैं आउट ऑफ मेनी, बहुत सारों में से किसी, एट अनदर लेवल और दूसरे लेवल पर वी कंबाइन दीज एलिमेंट्स, हम इन एलिमेंट्स को इकट्ठा करते हैं टू फॉर्म ए स्ट्रक्चरल यूनिट, और एक स्ट्रक्चर का यूनिट इससे बनता है, जिस तरह टेक का एक स्ट्रक्चरल यूनिट है, ये एक यूनिट मींस एक वन, विद अ लिमिटेड नंबर ऑफ एलिमेंट्स, महदूद नंबर ऑफ एलिमेंट्स से वी कैन कंस्ट्रक्ट ए लार्ज नंबर ऑफ कॉम्बिनेशंस, हम बहुत सारे कॉम्बिनेशंस बना सकते हैं। ये लिमिटेड वर्ड्स से आप मुख्तलिफ तरीके से कंबाइन करके बहुत सारा अल्फाज, बहुत सारे जुमले बना सकते हैं, ये सिंटैक्टिक लेवल है। इन द एग्जांपल गिवन बिलो, नीचे जो मिसाल है, वी सी बोथ सिलेक्शन, इसमें सिलेक्शन भी है, पैराडिग्मेटिक रिलेशनशिप से हम सेलेक्ट करते हैं, एंड कॉम्बिनेशन, और सिंटैग्मैटिक वाले से हम इसको कंबाइन करते हैं, पैराडाइम से हम सेलेक्ट करते हैं और उसको लाइन में डालते हैं जो सिंटैम सिंटैम कहलाता है। तो ये एक सिस्टम है, ये दूसरा सिस्टम है, ये आर्टिकल्स का सिस्टम है, ये नाउंस का सिस्टम है, इनमें से हम एक सेलेक्ट करके द बॉय वेंट टू स्कूल एक सेंटेंस बना। अदर वेरिएशंस आर आल्सो पॉसिबल, और भी वेरिएशन हो सकते हैं डिपेंडिंग ऑन व्हाट एलिमेंट्स आर चोजन फ्रॉम ईच कैटेगरी, ये आप हर एक कैटेगरी से क्या चुनते हैं एट द पैराडिग्मेटिक लेवल, पैराडिग्मेटिक लेवल पे क्या चीज चुनते हैं, उसी से आपको एक मुख्तलिफ जुमला मिलेगा। ईच कैटेगरी हैज एलिमेंट्स, हर कैटेगरी में अपने अपने अज्जा हैं विच आर डिस्क्रीट, जो दूसरे से मुख्तलिफ हैं, एंड सेपरेबल फ्रॉम एलिमेंट्स इन अनदर कैटेगरी, जो दूसरी कैटेगरी से मुख्तलिफ है, एंड देयरफॉर एलिमेंट्स इन ईच कैटेगरी, और हर कैटेगरी में जो एलिमेंट्स हैं आर एबल टू ऑपरेट इंडिपेंडेंटली, वो आजादाना अमल कर सकते हैं एज रिप्रेजेंटेटिव्स बहैसियत नुमाइंदा, ये नुमाइंदगी करते हैं, तो इनमें से द नुमाइंदगी करता है इस ग्रुप की जो कि आर्टिकल्स हैं, बॉय नुमाइंदगी करता है इस ग्रुप की जिसमें सारे नाउन शामिल हैं, वन नुमाइंदगी करता है इस ग्रुप की जिसमें सारे वर्ब शामिल हैं, तो इंडिपेंडेंटली ये रिप्रेजेंटेटिव्स हैं एज इट वर ऑफ दैट होल कैटेगरी, तमाम कैटेगरी के रिप्रेजेंटेटिव है, यानी ये बॉय नाउन का रिप्रेजेंटेटिव है, वेंट वर्ब्स का रिप्रेजेंटेटिव है। दिस गिव्स अस अ लॉट ऑफ फ्लेक्सिबिलिटी, तो हमें फ्लेक्सिबिलिटी मिलती है कि हम बॉय की जगह गर्ल लगा लें, कोई और नाउन लगा लें, ये फ्लेक्सिबिलिटी, और चॉइस ऑफ द एलिमेंट्स या चॉइस ऑफ एलिमेंट्स मिलता है विच वी विश टू कंबाइन, जो हम अपनी मर्जी से कंबाइन करते हैं। एट द सिंटैग्मैटिक लेवल टू, सिंटैग्मैटिक लेवल पर भी वेरिएशंस आर पॉसिबल, वैरायटी मुमकिन है, बट देयर आर रूल्स व्हिच अलाउ फॉर ओनली सर्टेन काइंड्स ऑफ वेरिएशन, लेकिन वेरिएशन हर किस्म की नहीं होगी, सर्टेन किस्म की वेरिएशन हो सकती है। फॉर एग्जांपल इन द अबव सेंटेंस, ऊपर जो सेंटेंस है, द रूल्स ऑफ सीक्वेंशियलिटी, सिंटैग्मैटिक जो रूल्स है, अलाउ अस टू सब्स्टिट्यूट होम फॉर टू स्कूल, होम की जगह हम स्कूल लगा सकते हैं, ये होम है, होम होम की जगह हमने टू स्कूल लगाया हुआ है, ये पॉसिबिलिटी है, बिकॉज बोथ दीज कैन फंक्शन इन द एजेंट पोजिशन एट द एंड ऑफ द सेंटेंस, क्योंकि ये दोनों एजेंट पोजिशन जो है वो पोजिशन है जो कि सेंटेंस के एंड पे आता है, एजेंट की अपनी तारीफ है, ये सेंटेंस के साथ ज्यादा
मजबूती से अटैच नहीं होता। फिलहाल एजेंट से आप मुराद ले लें जो एंड पे आ रहा है, लेकिन ये सिर्फ एंड पे आना इसके लिए जरूरी नहीं है, शुरू में भी एजेंट्स आ सकते हैं। और एनी हाउ ये आप यहाँ से यही समझें कि दोनों आखिर में आते हैं, तो एक तो इस वजह से ये सब्स्टिट्यूटेबल है, बिकॉज बोथ दीज कैन फंक्शन इन द एजेंट पोजिशन एट द एंड ऑफ द सेंटेंस, बट वी कैन नॉट हैव टू स्कूल द बॉय वेंट, यू नहीं कह सकते, और वेंट होम द गर्ल, बिकॉज दिस वायलेट द सिंटैग्मेटिक रिलेशनशिप, क्योंकि इससे पर सिंटैग्मेटिक रिलेशनशिप फॉलो नहीं होगा बिटवीन द एलिमेंट्स के दरमियान। समटाइम्स पोएट्स वायलेट दिस रिलेशनशिप, शायर करते हैं इसको, इसको पोएटिक लाइसेंस कहते हैं, वो गड़बड़ कर सकते हैं अल्फाज की तरतीब में, होम इज द सेलर, होम फ्रॉम द सी एंड द हंटर होम फ्रॉम द हिल, तो ये उलट पुलट कर सकता है, ये कहलाता है लाइसेंस, पोएटिक लाइसेंस, और ये रिदम बनाने के लिए किया जाता है। दिस इज डन फॉर द सेक ऑफ एम्फेसिस, या तो किसी बात पर जोर देने के लिए, और टू क्रिएट पर्टिकुलर रिदम, और या कोई खास रिदम क्रिएट करने के लिए। टू सम अप, तो खुलासा ये होगा, सिस्टम इज द सेट ऑफ पैराडिग्मेटिक रिलेशनशिप्स, पैराडिग्मेटिक रिलेशनशिप से आपको सिस्टम मिलेगा बिटवीन एलिमेंट्स, एलिमेंट्स के दरमियान जो ताल्लुक है, एंड स्ट्रक्चर इज द सेट ऑफ सिंटैग्मेटिक रिलेशनशिप बिटवीन एलिमेंट्स एट ईच लेवल इन द लैंग्वेज, और जो स्ट्रक्चर है ये सिंटैग्मेटिक रिलेशनशिप से मिलेगा हर लेवल पर, फोनोलॉजिकल लेवल पर, मॉर्फोलॉजिकल लेवल पर, और सिंटैक्टिक लेवल पर। एट द लेवल ऑफ साउंड्स, फोनोलॉजिकल लेवल पर, देयर इज अ फोनोलॉजिकल सिस्टम साउंड के हवाले से, कंसिस्टिंग फॉर इंस्टेंस ऑफ वॉवल्स एंड कंसोनेंट पर मुश्तमिल होगा, एंड ए फोनोलॉजिकल स्ट्रक्चर, ये फोनोलॉजिकल स्ट्रक्चर कहलाएगा जो सिंटैग्मेटिक रिलेशनशिप डिटरमिनिंग द कॉम्बिनेशन ऑफ दीज वॉवल्स एंड कंसोनेंट्स, और इसमें हम डिटरमिन करेंगे कि वॉवल कंसोनेंट्स कहाँ कहाँ आते हैं। लेवल ऑफ सेंटेंस फॉर्मेशन, जुमले की जो फॉर्मेशन है इस लेवल पर, देयर इज सिंटैक्टिक सिस्टम, तो आपके पास एक सिंटैक्टिक सिस्टम है पैराडिग्मेटिक रिलेशनशिप वर्ड्स का, consisting of word classes such as noun, verb, adjective, adverb, इसमें ये सारे आएंगे, and a syntactic structure, और दूसरी तरफ आपको structure मिलेगा determining the combination of these words, word classes, और इसे combination मुराद होगा to enable the formation of sentences, और इसके जरिए आप sentences बनाएंगे। So that's it, thank you and good luck.